आप जानते हैं, कोई सुसाइड करने वाला है, कोई मरने वाला है, कोई जहर खाने वाला होता है, कोई फांसी लगाने वाला होता है, पर इन सबको एक आखिरी लम्हे पर एक आवाज सुनाई देती है, मेरे बेटे मैं तुमसे प्यार करता हूं। आज बहुत सी ऐसी गवाहियां हैं जो आपको घेरे हैं। वो कहती है कि मैं आपसे प्यार करता हूं मेरे बेटे, तुम अपने जीवन को नष्ट मत करो। मैं परमेश्वर पसंद नहीं करता कि कोई मनुष्य अपना जीवन नष्ट करे। मैं वो परमेश्वर हूं जो जीवन लेता नहीं पर मैं देता हूं। हालेलुया। परमेश्वर उनको बचाता है, मरते हुए व्यक्ति को बचा रहा है वो।